गाइस पहले तो आप लोग ये पूरा वीडियो देखो। जब बंदर इन परिंदों को आज़ाद कर रहा होता है तब ये बंदा उसको लात मार के भगा देता है और सब जानवर लोग इस बंदर पे हंस रहे थे। गाइस आप लोग पहले ये पूरा वीडियो देखो एंड तक। बंदर गाइस बहुत मेहनत कर रहा है भाई। देखो अभी वो क्या क्या कर रहा है भाई। जोमेटो वाला बन के भाई फूड डिलीवरी कर रहा है। मेहनत किया और इसे पैसे मिले और अभी ये चिड़ियों को आज़ाद करेगा। देखो एकदम खुश है बंदर भाई। बंदर के इस काम के लिए एक लाइक करते जाए मेरे भाई।